नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है चैनल पे। मैं उम्मीद करती हूँ आपको मैं इस चैनल के माध्यम से कुछ नई जानकारी दे पा रही हूँ। दोस्तों, इसी बात पे आप एक सब्सक्राइब का बटन तो दबा ही दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए और वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक और शेयर ज़रूर करिए। आज हम बात करने वाले हैं सॉल्विन कोल्ड टैबलेट के बारे में, जो कि एक सामान्य सर्दी, खांसी और बुखार के लक्षणों से राहत देने वाली दवा है। यह इप्का लैबोरेटरीज लिमिटेड द्वारा निर्मित है। अब दोस्तों, आइए जानते हैं इसमें कौन से सक्रिय घटक हैं, यानी एक्टिव इंग्रेडिएंट्स कौन से हैं दवा के। इसमें पोटेशियम 500 मिलीग्राम की मात्रा में एवं फिनाइफ्राइन 10 मिलीग्राम की मात्रा में और क्लोरेफेनिराइम 2 मिलीग्राम की मात्रा में डला हुआ है। दोस्तों, जानते हैं क्या उपयोग और फ़ायदे हैं इस दवा के। यह सर्दी, खांसी और बुखार के सामान्य लक्षणों से राहत दिलाती है एवं नाक की जकड़न में आराम देती है। यह एलर्जी के कारण होने वाली नाक बहना, छींक, आँखों में जलन आदि के लक्षणों में भी कमी करती है, यानी उसको कम करने में मदद करती है दवा। दोस्तों, आगे बढ़ते हैं, जानते हैं साइड इफ़ेक्ट्स क्या हैं इस दवा के। दवा को लेने से आपको नींदपन यानी कि नींद का आना, सिर में दर्द, चक्कर महसूस होना, मिचली या उल्टी महसूस होना, पेट में गड़बड़ी महसूस होना, मुँह का सूखापन एवं धुंधली दृष्टि भी महसूस हो सकती है। दोस्तों, यदि यह लक्षण गंभीर हो जाएं या लंबे समय तक बने रहें तो डॉक्टर से परामर्श अवश्य करें। अब जानते हैं सावधानियां और चेतावनियां क्या हैं दवा के इस्तेमाल के दौरान। यदि आपको इस दवा के किसी घटक से एलर्जी है तो इस दवा का उपयोग ना करें। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली माताओं को डॉक्टर की सलाह के बिना इसका सेवन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। हाई ब्लड प्रेशर, दिल की बीमारी, थायराइड विकार, प्रोस्टेट एनलार्जमेंट, किडनी या लीवर की समस्या, ग्लूकोमा या पेशाब में कठिनाई जैसी स्थितियों में इस दवा का सेवन काफ़ी सावधानी से करना चाहिए। शराब का सेवन करते समय इस दवा का उपयोग बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि इससे साइड इफ़ेक्ट्स का खतरा बढ़ सकता है। इस दवा का सेवन बच्चों यानी कि 4 वर्ष से कम आयु के लिए नहीं किया जाना चाहिए। दोस्तों, अब जानते हैं दवा की कीमत के बारे में। कीमत के बारे में बात करूं तो यह 10 टैबलेट की स्ट्रिप की कीमत लगभग 40 रुपये होती है। यह कीमत विभिन्न फार्मेसियों में विभिन्न हो सकती है। अब आइए अंत में बात करेंगे सब्स्टिट्यूट्स यानी कि वैकल्पिक दवाओं के बारे में। शामिल हैं फ्लूकोल टैबलेट, थियोकोल टैबलेट, साइनस 77 टैबलेट। दोस्तों, जैसे कि मैं आपको हर वीडियो में यही सलाह देती हूँ, कोई भी दवा हो या उसकी वैकल्पिक दवा हो, डॉक्टर की पर्ची पर लिखवा कर ही आपने लेनी है। आपने इस वीडियो के माध्यम से या किसी और की सलाह से कभी भी कोई नई दवा अपने आप से नहीं शुरू करनी। इस वीडियो को बनाने का सिर्फ एक मकसद होता है, जो कि आपको है थोड़ा सा ज्ञान दे पाएँ हम। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। मैं आपसे मुलाकात करूँगी नई वीडियो में। तब तक के लिए मेरे साथ बने रहिए। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर करें। तो नमस्कार दोस्तों।